قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم إن المنافقين يخادعون الله بيشك منافق دغابازی کرتے ہیں دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو وہو خادعوہم اور وہ اللہ ان کو ان کی دغابازی کی سزا دے گا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ اور جب وہ منافق کھڑے ہوتے ہیں نماز کی طرف قَامُوا كُسَالَى تو وہ کھڑے ہوتے ہیں سستی کے ساتھ يُرَاؤُونَ النَّاسَ اور وہ دکھاوا کرتے ہیں لوگوں کو وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ اور وہ نہیں یاد کرتے اللہ کو الا قلیلا مگر بہت تھوڑا مذبذبین بین ذالک وہ لٹک رہے ہیں اس کے درمیان لا الہ الا نہ اس طرف ہیں اور نہ اس طرف ہیں ومن یضلل اللہ اور جس کو اللہ گمراہ کر دے فلن تجد له سبیلا پس ہرگز نہیں پائیں گے آپ اس کے لیے کوئی راستہ۔ ہم نے کل کے درس میں منافقوں کا تذکرہ پڑھا ہے۔ سب سے پہلے منافقوں کی اللہ نے سزا بیان کی کہ منافق اور کافر جو ہیں نا یہ جہنم میں اکٹھے ہی ہوں گے، چونکہ ان کی دوستیاں دنیا میں منافقوں کی کافروں کے ساتھ تھیں، تو لہٰذا جب ان کی دوستیاں ان کے ساتھ تھیں تو قیامت کے دن اللہ ان کو جہنم میں اکٹھا کریں گے۔ اور یہ بھی کل ہم نے پڑھا، منافقوں کی چال بازی بھی پڑھی کہ منافقوں کو جہاں فائدہ نظر آتا ہے یہ اس طرف چلے جاتے ہیں، جب دیکھا کہ مسلمانوں کا پلہ بھاری ہے تو ان کے پاس چلے گئے اور ان کو جا کر کہہ دیا لم نکم معکم، کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے، لہٰذا ہمیں بھی مال غنیمت میں سے حصہ دو، اور جب دیکھا کافروں کا پلہ بھاری ہے تو ان کے پاس چلے گئے اور ان کو کہا ولم نمنعکم من المؤمنین، کیا ہم نے تمہاری مسلمانوں سے حفاظت نہیں کی تھی، لہٰذا ہمارا بھی حصہ بنتا ہے تم ہمیں دو۔ تو یہ منافقوں کی چال بازی کل اللہ نے بیان کی اور ان کا کردار ذکر کیا۔ آج ہم نے آیت پڑھی ہے، ان آیات میں بھی اللہ تعالیٰ نے منافقوں کا کردار بیان کیا ہے، پیچھے بھی انہی کا تذکرہ آ رہا تھا، آج کی آیات میں بھی اللہ تعالیٰ نے انہی کی چال بازی اور ان کے کردار کا تذکرہ فرمایا۔ اس لیے ارشاد فرمایا ان المنافقین یخادعون اللہ، بے شک منافق وہ دھوکہ دیتے ہیں، وہ دغا کرتے ہیں اللہ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ کو تو دھوکہ کوئی دے نہیں سکتا، چونکہ دھوکہ تو اس کو دیا جاتا ہے جس کو بات کا پتہ نہ ہو، جس کے سامنے حقیقت نہ ہو، جس کو علم نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ تو ہر چیز کو جاننے والے ہیں، اللہ تعالیٰ سے تو کوئی چیز مخفی ہے ہی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دینے کا کیا مطلب ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی ایسے ہی معاملہ کرتے ہیں جیسے انسان دوسرے کو دھوکہ دے رہا ہوتا ہے، اپنی طرف سے یہ دھوکہ جیسا معاملہ کرتے ہیں، جیسے دھوکے بعد دھوکہ دیتا ہے تو یہ سمجھتے ہیں شاید ہم اللہ تعالیٰ کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں، اس لیے ظاہر میں نمازیں پڑھیں گے، نیکی کے کام کریں گے، اپنے آپ کو مسلمان کہلائیں گے، لیکن ان کے دل میں ایمان نہیں ہوگا۔ تو اللہ فرما رہے ہیں یہ کب تک ایسا کریں گے، کب تک یہ دھوکہ ہمیں دیتے رہیں گے۔ وَهُوَ خَادِعُهُمْ اور وہ اللہ ان کو ان کے دھوکے کا بدلہ دے گا۔ بس ان منافقوں کی آنکھیں بند ہونے کی دیر ہے تو ان کو پتہ چل جائے گا، جنت بھی ان کے سامنے ہوگی، دوزخ بھی ان کے سامنے ہوگی، ثواب بھی ہوگا عذاب بھی ہوگا، پھر ان کو پتہ چل جائے گا کہ دھوکہ جو ہم نے کیا ہے وہ اللہ کو دھوکہ دیا یا اپنے آپ کو ہی ہم نے دھوکے میں رکھا۔ وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، سورۃ بقرہ میں ہم نے پڑھا ہے کہ یہ جو منافق ہیں یہ اپنی جانوں کو ہی دھوکہ دیتے ہیں، اپنے آپ کو ہی دھوکہ دیتے ہیں،
किसी को इन्होंने क्या धोखा देना, लेकिन इनको इस बात की शऊर नहीं है, इनको इस बात का पता नहीं है, समझ नहीं है इनको कि ये समझ रहे हम दूसरों को धोखा दे रहे हैं, नहीं ये अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं। और इनके धोखे की एक ये भी मिसाल है कि देखो अल्लाह ताला ने काफरों के साथ तो जंग करने का कहा मुसलमानों को कि ईमान वाले काफरों के साथ जंग लड़ें, लेकिन मुनाफिकों के साथ जंग करने से मना किया है, क्योंकि ये मुनाफिक ज़ाहिर में कलमा पढ़ता है, ज़ाहिर में नमाज पढ़ता है, तो ज़ाहिर में अपने आप को ये मुसलमान कहता है, इसलिए अल्लाह ताला ने मुनाफिकों के साथ जंग करने का हुक्म नहीं दिया। अब ये मुनाफिक ये समझ रहा होता है कि देखो मैं अंदर से तो हूँ ही काफिर लेकिन ज़ाहिर में मुसलमान हूँ, जब मेरे साथ यहाँ मुसलमान झगड़ा नहीं कर रहे तो ये समझते हैं शायद क़यामत के दिन भी हम बख्शे जाएंगे, ये इसी धोखे में रहते हैं। तो ये अल्लाह को क्या धोखा दे रहे हैं, ये अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं। इसलिए फरमाया वहू वखादिउहुम, और वह अल्लाह इनको धोखा दे रहा है, अल्लाह ताला धोखा नहीं देते, अल्लाह ताला इनको धोखे की सज़ा देंगे। वइज़ा क़ामू इलस्सलाती, आगे अल्लाह ताला ने मुनाफिकों की कुछ अलामतें बताई हैं, उसमें से पहली अलामत क्या है, जब ये खड़े होते हैं नमाज के लिए, क़ामू कुसाला, तो ये खड़े होते हैं सुस्ती के साथ, कुसाला कसलान की जमा है, कसलान का माना होता है सुस्ती करना, तो ये नमाज के लिए खड़े तो होते हैं, नमाज अदा तो करते हैं लेकिन सुस्ती करते हैं, यानी जो काम इनको नहीं करना होता वो इनको करना पड़ जाता है, दिल नहीं चाह रहा होता काम करने को लेकिन इनको करना पड़ता है, क्योंकि इनका मफाद वाबस्ता होता है मुसलमानों के साथ, तो दिल में इनके लिए नमाज का कोई शौक़ नहीं होता, ये बदिले नाखास्ता नमाज पढ़ते हैं, और उसमें भी इनकी नीयत क्या होती है, दिखलावे की होती है, युराउन नास, किस लिए नमाज पढ़ते हैं, ताकि लोग देख लें, मुसलमानों को पता चल जाए कि हम भी नमाजी हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ मांगनी चाहिए, अल्लाह हमारे अंदर भी जो नमाज की सुस्ती है अल्लाह उसको दूर कर दे, और अल्लाह हमें रियाकारी वाली नमाज पढ़ने से महफूज फरमाए। और इसको अल्लाह के नबी ने मुनाफिकों की अलामत कहा, ये जो सुस्ती है ना नमाज की, इसको अल्लाह के नबी ने फरमाया इत्तकू सलातल मुनाफिक, इत्तकू सलातल मुनाफिक, इत्तकू सलातल मुनाफिक, ए लोगो तुम मुनाफिक की नमाज से बचो, मुनाफिक की नमाज से बचो, मुनाफिक की नमाज से बचो, तीन मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस मुबारक में इरशाद फरमाया कि मुनाफिक की नमाज से बचो, मुनाफिकों जैसी नमाज नहीं पढ़नी। और वो मुनाफिकों की नमाज क्या है, उसकी भी अल्लाह के नबी ने तफसील बयान की है, तशरीह की है कि मिसाल के तौर पर फजर की नमाज है, तो अब मुनाफिक जो है सोया रहता है, जब ये देखते सूरज बिल्कुल तुलू होने के करीब आ गया है, अब ये उठेगा, जल्दी जल्दी वुजू करेगा, और जल्दी जल्दी जो है ये दो रकात नमाज अदा करेगा, रुकू भी सही तरह नहीं करेगा, सजदा भी सही तरह नहीं करेगा, ये नमाज के अंदर इस तरह ठोंगे मारेगा, चूँचे मारेगा, जैसे मुर्गा चूँचे मारता है, ठोंग लगाता है और खुराक उठाता है, ऐसे ही मुनाफिक की नमाज है। इसी तरह असर की नमाज भी मुनाफिक सुस्ती करता है कि ये पहले बैठा रहेगा, कारोबार करता रहेगा, दोस्तों के साथ गपशप करता रहेगा, और जब देखेगा सूरज गुरूब होने के करीब आ गया है, तो अब जल्दी जल्दी वुजू करके टकरे मारता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया ये है मुनाफिक की नमाज, तिलका सलातुल मुनाफिक, तिलका सलातुल मुनाफिक, तिलका सलातुल मुनाफिक, तीन बार आपने फरमाया कि ये मुनाफिक की नमाज है, ये मुनाफिक की नमाज है, कि ये मुनाफिक की नमाज है, कि मुनाफिक जो है देर से नमाज पढ़ता है, और जब शुरू करता है तो नमाज को तेज़ी से अदा करता है, ये मुनाफिक की नमाज है। इसलिए फरमाया कि जो सुबह की नमाज नहीं पढ़ता, शैतान उसके कान में पेशाब कर देता है, और जिसकी असर की नमाज फौत हो जाती है, उसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि उसका वो ऐसा ही है कि गोया उसका माल भी सारा लुट गया और उसके अहल अयाल को भी किसी ने मार दिया। फकान नमा वतीरा अहलू व मालू मन फातहु सलातुल असर, जिस शख्स की असर की नमाज फौत हो गई, फकान नमा वतीरा अहलू व मालू, फरमाया वो ऐसा है कि गोया उसके घर के सारे अफराद भी मारे गए और उसके घर का सारा सामान भी लूट लिया गया। तो अंदाज़ा लगा उस शख्स को कितनी तकलीफ होगी जिसके सारे अफराद मारे जाएं, घर के सारे अफराद को कत्ल कर दिया जाए और उसके घर का सारा सामान लूट लिया जाए, उसको कितना दुख होगा। फरमाया उसकी हालत भी ऐसी होती है जिस इंसान के असर की नमाज ज़ाया हो जाती है। इसलिए मोमिन का इतना नुकसान होता है, ख़ासकर फजर और असर की नमाज ज़ाया करने की वजह से। अल्लाह ताला हम सबको समझ अता फरमाए। इसलिए नमाज में सुस्ती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ईमान के बाद नमाज ही तो सबसे पहला फरीज़ा है हम पर। इसलिए क़यामत के दिन भी सबसे पहले नमाज के बारे में पूछा जाएगा। अव्वलुमा युहासबुल अब्दु यौमल क़ियामा, अल्लाह के नबी ने फरमाया क़यामत के दिन जो हिसाब लिया जाएगा सबसे पहले वह नमाज का हिसाब होगा। पीछे भी मैंने वाक़ बयान किया था, अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने जो अपनी किताब और रूह में नकल किया है कि नमाज में सुस्ती करने का कितना अज़ाब है।
उन्होंने लिखा है किताब रूह के अंदर, के एक बड़े बुज़ुर्ग थे, उनकी मुख्तसर सी फैमिली थी, एक बीवी थी और एक बेटा था और एक बेटी थी, इस तरह मुख्तसर सी फैमिली थी। वो अल्लाह वाले फ़ौत हो गए, ज़ाहिर हर इंसान ने फ़ौत होना है, दुनिया से तो जाना है, अल्लाह का निज़ाम है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर एक ने मौत का ज़ायका चखना है। तो जब वो फ़ौत हो गए तो कुछ अरसे बाद, चंद दिनों के बाद उनकी बेटी जवान वो भी फ़ौत हो गई। अब लोगों ने उसका जनाजा पढ़ा, उसको दफन करके जब वापस आने लगे तो क्या देखते हैं कि उसकी कब्र में आग लग गई। लोग बड़े हैरान हुए कि ये तो बड़े नेक घराने की बच्ची थी और उनके वालिद बड़े अल्लाह वाले थे और इसकी कब्र को क्यों आग लग गई। अब ज़ाहिर उस लड़की का भाई भी जनाजे में था। अब ये लड़का नौजवान जब अपने घर आया तो इसने घर आकर तलवार उठाई और तलवार तान कर जो अपनी माँ के सर पे खड़ा हो गया और कहने लगा कि अम्मी ये बताओ कि मेरी बहन के अंदर क्या ऐब था। तो उस माँ ने ये समझा कि शायद चूँकि अभी चंद दिन पहले इसका बाप फौत हुआ था और अब इसकी बहन फौत हो गई है, तो लगता है कि ये बेसब्री की वजह से, गम की वजह से इसकी अकल माउफ हो गई है, इसकी अकल काम नहीं कर रही, जिस वजह से ये कहता है कि बताओ मेरी बहन के अंदर क्या ऐब था और इसने तलवार उठा ली। तो माँ ने उसको समझाया, माँ जो थी वो बड़ी हौसले वाली थी, उसने कहा बेटा बात यह है, देखो अगर तुम्हारा बाप फौत हुआ है तो मेरा तो वो सर का ताज था, मेरा तो शौहर था, और अगर तुम्हारी बहन फौत हुई है तो मेरी तो वो बेटी थी, और ये तो माँ को ही पता होता है कि उसको औलाद के साथ कितनी मोहब्बत होती है, तो तुमसे बड़ा सदमा तो मुझे है, तुमसे ज़्यादा गम तो मुझे है, तो अगर मैं सदमा और गम बर्दाश्त कर रही हूँ तो तुम भी सब्र करो, तुम भी बर्दाश्त करो। तो इस नौजवान ने कहा अम्मा सदमे की बात नहीं है, बात यह कि जब हमने उस बहन को दफन किया और जैसे हम दफन करके वापस लौटे तो उसकी कब्र को आग लग गई, तो इसलिए मैं पूछना चाहता हूँ कि बताओ उसके अंदर क्या ऐब था जिस वजह से उसको कब्र में इतना सख्त अजाब हो रहा है। तो फिर उसकी माँ ने बताया वो बाकी तो सारे आमाल उसके ठीक ठीक थे और वो बहुत नेक थी, लेकिन नमाज पढ़ने में सुस्ती करती थी, वक्त टाल कर नमाज पढ़ती थी। तो आज भी ऐसे ही औरतें घर के काम काज में लगी रहती हैं, ख़ासकर कोई मेहमान आ जाए तो जो नमाज पढ़ने वाली औरतें हैं वो भी नमाज में कोताही कर जाती हैं। तो अगर नमाज में सुस्ती करने की वजह से इतना बड़ा अजाब है तो जो नमाज पढ़ते ही नहीं तो उनका क्या हाल होगा। यानी ये सुस्ती करने का अजाब है, नमाज तो वो पढ़ती थी लेकिन ताखिर से पढ़ती थी और उसकी कब्र को आग लगा दी गई। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। तो ये मुनाफिक की निशानी अल्लाह फरमा रहे हैं कि मुनाफिक जो है वो नमाज में सुस्ती करता है, तो मोमिन को नमाज में सुस्ती नहीं करनी चाहिए। दूसरी सिफत युराउनन्नास, वो दिखावा करते हैं लोगों को। मुनाफिक जो नमाज पढ़ता है ना, वो दिखाने के लिए पढ़ता है ताकि मुसलमान देखेंगे तो वो मुझे भी मुसलमान समझेंगे, हालांकि दिल में तो उसके कुफ्र भरा होता है लेकिन वो दिखावे की नमाज़ पढ़ता है। और ज़ाहिर है ये दिखलावा करना हमारी शरीयत में बड़ा गुनाह है। अल्लाह के नबी ने याद फरमाया मन सल्ला युराई फ़कद अशरक, जिसने दिखलावे की नमाज़ पढ़ी पक्की बात है उसने शिर्क किया। जिसने दिखलावे का रोज़ा रखा मन सामा युराई फ़कद अशरक, मन तसद्दक युराई फ़कद अशरक, जिसने दिखलावे का सदका किया फरमाया उसने शिर्क किया। तो ये रियाकार आदमी जो है ये अल्लाह की नज़र में मुशरिक बन जाता है। ये दूसरी सिफत है, दूसरी अलामत है मुनाफिकों की, युराउनन्नास, वो दिखलावा करते हैं लोगों के सामने। तीसरी अलामत वला यज़कुरूनल्लाहा इल्ला क़लीला, और वो नहीं जिक्र करते अल्लाह ताला का मगर बहुत थोड़ा। मोमिन की शान क्या है, मोमिन के बारे में अल्लाह फरमाते हैं यज़कुरूनल्लाहा क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम, है मोमिन लोग जो हैं वो अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं खड़े हुए भी और बैठने की हालत में भी और लेटने की हालत में भी, क्योंकि यही तीन हालतें होती हैं इंसान की, या खड़ा होता है या बैठा होता है या लेटा होता है। तो अल्लाह फरमा रहे जो ईमान वाले हैं वो तो तीनों हालतों में अल्लाह का जिक्र करते हैं, और बल्कि एक जगह हुक्म दिया अल्लाह ताला ने फज़कुरुल्लाहा, ए इंसानो तुम अल्लाह का जिक्र करो क़ियामन खड़े हुए, क़ुऊदन बैठे हुए, वाला जुनूबिकुम और अपने पहनुओं के बल लेटे हुए भी तुम अल्लाह का जिक्र करो, और एक जगह फरमाया वज़कुरुल्लाहा ज़िक्रन कसीरा लअल्लकुम तुफ्लिहून, तुम अल्लाह का जिक्र कसरत से करो ताकि तुम फलाह पा जाओ, कामयाबी पा जाओ। तो देखो अल्लाह ताला ने तो ईमान वालों को जिक्र करने का हुक्म भी दिया है और कसरत से करने का हुक्म दिया है और हर हाल में करने का हुक्म दिया है, और जबकि मुनाफिक जो है ये अल्लाह ताला का जिक्र बहुत कम करते हैं। चौथी अलामत क्या है मुनाफिकों की, चौथी सिफत क्या है मुनाफिकों की, मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक, ये ऐसे मर्दूद हैं कि न ये इधर के रहते हैं न ये उधर के रहते हैं, दरमियान में लटके रहते हैं,
जैसे एक आदमी दरमियान में लटक जाए, ना इस तरफ जाए ना उस तरफ जा सके, इनका हाल भी यही है। ला इलाहा उलाई वला इलाहा उला, ना तो ये सही माने में मोमिनों के साथ हैं क्योंकि दिल में कुफर भरा हुआ है ज़ुबान से कलमा पढ़ने, और ना ये सही मानों में मुकम्मल काफरों के साथ हैं क्योंकि ज़ुबान से ये ईमान का दावा करते हैं कलमा पढ़ते हैं। तो इसलिए फरमा रहे हैं ये दरमियान में लटके हुए हैं, ये खुलकर वाजे तौर पर कुछ किसी के साथ भी नहीं होते, न ईमान वालों के साथ खुलकर आते हैं न काफरों के साथ खुलकर आते हैं, ये दरमियान में रहते हैं। और मुनाफिक की तारीफ ही यही है, मुनाफिक जो है याति बिहा उलाई व याति बिहा उला, कि मुनाफिक एक चेहरे के साथ इधर आता है और दूसरे चेहरे के साथ उधर जाता है। याति हा उलाई बी वजहिन व याति हा उलाई बी वजहिन, मुनाफिक की दोगला पॉलिसी होती है, दो चेहरे होते हैं इसके, मोमिनों के सामने दूसरा चेहरा होता है और काफरों के सामने दूसरा चेहरा होता है। इस कुरान करीम में एक जगह अल्लाह फरमाते हैं व मिनन नास मन याबुदुल्लाह अला हर्फ, बाद लोग ऐसे हैं जो अल्लाह की इबादत करते हैं किनारे पर खड़े होकर, बस जहाँ उनको मुफाद नज़र आया बस वहीं जाकर अटक गए। तो मुनाफिक का भी यही हाल होता है, ये भी मुफाद के लिए इबादत कर रहा होता है। वमन युज़लिलिल्लाहु फलन तजिद लहू सबीला, और जिसको अल्लाह गुमराह कर दें अल्लाह बहका दें बस हरगिज़ नहीं पाएंगे आप उसके लिए कोई रास्ता। अल्लाह ताला किसको बहकाते हैं? जो बहकना चाहता है। फलम्मा ज़ागू अज़ागल्लाहु क़ुलूबहुम, अल्लाह फरमाते हैं जब वो गलत रास्ते पर चल पड़े तो हमने भी उनके दिलों को टेढ़ा कर दिया। यानी जब इंसान गलत चलने का इरादा करता है तो अल्लाह ताला भी गलत चला देते हैं। फलम्मा ज़ागू अज़ागल्लाहु क़ुलूबहुम, पीछे हमने पढ़ा इसी पारे में भी चंद दिन पहले पढ़ा था, नुवल्ली मा तवल्ला व नुस्लिही जहन्नम, कि हम उसको उसी तरफ फेर देते हैं जिस तरफ वो फिरना चाहता है। इंसान जिस तरफ चलने का इरादा करता है, जिस तरफ का रुख करता है, अल्लाह ताला भी उस तरफ ही फेर देते हैं। अगर वो दोजख की तरफ का रुख करता है तो अल्लाह ताला फिर उसको दोजख वाले आमाल पर लगा देते हैं, और अगर वो जहन्नम की तरफ रुख करता है तो अल्लाह जन्नत की तरफ रुख करता है तो अल्लाह ताला उसको जन्नत वाले आमाल पर लगा देते हैं। तो इसलिए एक जगह फरमाया फमन शाह फलियो में वमन शाह फलियकफुर, तुम में से जो चाहे ईमान ले आए जो चाहे काफिर हो जाए। अल्लाह ताला किसी को मजबूर नहीं करता और न ही किसी को जबरन जो है वो हिदायत देता है, न किसी को जबरन गलत रास्ते पर चलाता है। अल्लाह ताला ने इख्तियार दे दिया बंदे को, ईमान लाने का भी इख्तियार दे दिया और कुफ्र का भी इख्तियार दे दिया है। यह अलग बात है कि ईमान इस्लाम और कुरान और हिदायत ये चूँकि कीमती नेमतें हैं इसलिए अल्लाह ताला मुफ्त में नहीं देते। अल्लाह ताला चाहते हैं बंदा मेहनत करे, मेहनत के जरिए चीज़ हासिल होती है। अनुलजिमु कुमूहा वान तुम लहा कारी हूँ, क्या हम तुम्हारे साथ हिदायत को चिमटा दें, हिदायत तुम्हारे साथ चिपका दें और तुम हिदायत को पसंद ही नहीं करते, तुम चाहते ही नहीं ईमान की तरफ इस्लाम की तरफ आना और हम तुम्हें ज़बरदस्ती ले आएँ इस तरफ, ऐसा नहीं हो सकता। तो इसलिए अल्लाह फरमा रहे हैं वो मैं युज़लिलिल्लाह, जिसको अल्लाह बहका देते हैं फलन तजिद लहू सबीला, फिर तू नहीं पाएगा उसके लिए कोई हिदायत का रास्ता। देखिए इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह, बेशक मुनाफिक वो धोखा देते हैं अल्लाह को, वो चालबाजी करते हैं दगाबाजी करते हैं अल्लाह से, वह खादिऊहुम और वो अल्लाह उनको उनके धोखे की सज़ा देता है। वइदा क़ामू इलस्सला, और जब वो खड़े होते हैं नमाज के लिए, क़ामू कुसाला तो वो खड़े होते हैं सुस्ती के साथ, युराउनन्नास और वो रियाकारी करते हैं लोगों से, दिखलावा करते हैं लोगों को, वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला और वो नहीं जिक्र करते अल्लाह का मगर बहुत थोड़ा, मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक वो लटके रहते हैं इसके दरमियान, ला इलाहा उला ना वो ईमान वालों की तरफ होते हैं, वला इलाहा उला और ना वो काफरों की तरफ होते हैं। वमन युज़लिलिल्लाहु और जिसको अल्लाह गुमराह कर दे, फलन तजिद लहू सबीला पसरगिज़ नहीं पाएगा तो उसके लिए सीधा रास्ता। सदक़ल्लाहुल अज़ीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम तबारक रब्बना व तआली तयाज़ल जलाली वल इक्राम رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم اے رب کریم ہم سب کے حال پر رحم فرما کرم فرما فضل فرما ہمیں اپنی محبت عطا فرما اپنا تعلق نصیب فرما اپنی رضا عطا فرما اپنی رضا والے اعمال کی توفیق نصیب فرما میرے اللہ ہمیں اپنے پیارے محبوب مقربین بندوں میں شامل فرما اے الہ العالمین بیماروں کو شفا عطا فرما پریشان حال لوگوں کی پریشانی دور فرما بے روزگاروں کو رزق حلال وافر نصیب فرما ہم سب کو حلال پاکیزہ طیب کشادہ روزی عطا فرما
بغیر محنت بغیر مشقت کے عطا فرما، بغیر حساب و کتاب کے نصیب فرما۔ اے الہ العالمین، جہاں کہیں بھی مسلمان مظلوم ہیں ان کو ظلم سے نجات عطا فرما، بالخصوص کشمیر، فلسطین، عراق، شام، الجزائر اور برما کے مسلمانوں کے حال پر رحمت فرما۔ اللہ تو غیب سے ان کی مدد اور نصرت فرما، جو ظالم ظلم ڈھا رہے ہیں ان کو ہدایت نصیب فرما، جن کی قسمت میں ہدایت نہیں میرے اللہ ان کو نیست و نابود فرما، تباہ و برباد فرما۔ پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما، امت مسلمہ کو عزت رفتہ عطا فرما، عالم اسلام کو غلبہ نصیب فرما، عالم کفر کو مغلوب فرما، امت مسلمہ کو متفق اور متحد فرما، پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا فرما، کفر کا مکالہ فرما، ہمارے اس پیارے ملک پاکستان کی اور اس کے باشندوں کی حفاظت فرما، ہر قسم کے بحرانوں سے اس ملک کو نجات عطا فرما۔ میرے مولا کریم، اس ملک میں امن و امان قائم فرما، قرآن و سنت کی بالا دستی قائم فرما۔ اللہ، جو اس ملک کے لیے مخلص ہیں اور اس ملک کی سلامتی اور بقا کے لیے کوشاں ہیں، ان کی کوششوں کو بار آور فرما۔ جو اس ملک کے دشمن ہیں، اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما، جن کی قسمت میں ہدایت نہیں میرے پروردگار ان کو چن چن کر اس ملک سے دفع دور فرما۔ اے الہ العالمین، ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما، خاتمہ بالایمان فرما۔ ہمارے والدین، اساتذہ، مشائخ، عزیز و اقارب، دوست احباب، ہمارے شاگرد، مسجد کے نمازی، محلے والے، پڑوسی، جو جو دنیا سے چلے گئے، قبروں میں پہنچ چکے، سب کی مغفرت فرما۔ ہمارے درس قرآن کے جتنے بھی شرکا ہیں، قریب بیٹھ کر سننے والے ہیں، دور بیٹھ کر سننے والے ہیں، اللہ ان کے دلوں میں جو بھی جائز نیک تمنائیں، مرادیں ہیں، اللہ ان سب کی نیک مرادوں کو پورا فرما، ان سب کی مشکلات کو حل فرما، ان سب کے غم اور دکھ کو دور فرما۔ سکون والی، عزت والی، عافیت والی، ایمان کامل والی زندگی ان کو نصیب فرما۔ صلی اللہ علیہ نبی الکریم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔